हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू कुकिंग स्टेशन अराउंड द किचन। सो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही सिंपल सी रेसिपी, हल्दी वाला दूध, टर्मरिक मिल्क या गोल्डन मिल्क जिसको कहते हैं। बहुत सिंपल है बनाना, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, 1 से 2 मिनट में बन जाता है। पर इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं, लाइक नंबर्स ऑफ, आप काउंट भी नहीं कर सकते हैं, इतने इसके फायदे हैं। लाइक आपकी ये जो इम्यूनिटी सिस्टम होता है उसको डेवलप करने से लेकर के बड़े से बड़ा चीज इससे सॉर्ट आउट हो सकती है, आप बोल सकते हैं। बॉडी का इम्यून सिस्टम, कोल्ड कफ हो रखा है वो, आपके लीवर, आपको बॉडी एक है, या कोई भी छोटी छोटी सी बीमारी अगर कुछ भी है, तो ये जो टर्मरिक मिल्क है जिसको गोल्डन मिल्क भी हम कहते हैं, इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। बहुत इजी है बनाना, टफ बिल्कुल भी नहीं है। इसके जितने भी बेनिफिट्स हैं आई विल मेंशन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। तो पहले स्टार्ट करते हैं कि हमने क्या क्या लिए हैं। तो मैंने 1/2 कप मिल्क लिया है। इसे हम बहुत ज़्यादा 1 कप नहीं पी सकते, ग्लास नहीं पी सकते। 1/4 टीस्पून हल्दी लिया हुआ है, शुगर टू टेस्ट, एंड सैफरन के स्ट्रिंग्स लिए हुए हैं 4 to 5, एंड थोड़ा सा लिया हुआ है ब्लैक पेपर। तो हम बनाएंगे अब इसको। तो बस एक पैन ले लेंगे, उसमें हम मिल्क को डाल देंगे, एंड फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। जैसे ही मिल्क गर्म होगा, हम इसमें 1 by 1 सैफरन, हल्दी एंड शुगर ऐड कर देंगे और इसको बॉईल आने तक वेट करेंगे। ये जो ब्लैक पेपर है, ब्लैक पेपर जो आपका जो डाइजेशन सिस्टम है उसको बहुत डेवलप करता है। अगर आपको डाइजेशन में प्रॉब्लम है तो उसमें हेल्प करता है अच्छे से। एंड जो सैफरन ऐड किया है, सैफरन क्या होता है, जब ठंड का सीजन है स्पेशली अभी के दिनों में, ये आपकी बॉडी को गर्माहट देता है, जिससे अगर आपको कफ, कोल्ड या थ्रोट इन्फेक्शन इस तरह का कुछ है तो उसमें हेल्प करता है आपको। तो जैसे ही मिल्क में थोड़ा सा बॉईल आएगा, हम इसमें ब्लैक पेपर ऐड कर देंगे 1/4 टीस्पून के करीब, बहुत ज़्यादा नहीं। और इसको हम आधे से 1 मिनट तक के लिए उबालेंगे, जिससे कि जो हल्दी का कच्चा टेस्ट है वो चला जाए। तो बस ये मिल्क बन करके रेडी है। एंड इसे आप बच्चों को भी दे सकते हैं, आप खुद भी ले सकते हैं। अगर आपको मतलब इन्फ्लामेशन जो प्रॉब्लम होता है, एंटी इन्फ्लामेशन होता है, उसके लिए बहुत हेल्पफुल होता है ये। और बहुत सारे अगर अंदर आप बॉडी में डिसीजेज हैं तो उसमें आपको ये हेल्प करता है, ओवरकम करता है उस चीज से। एंड यस, आप इसको वीकली 1 or 2 टाइम्स ले सकते हैं, उससे ज़्यादा आप इसे नहीं लें, क्योंकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। तो किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा लेना भी अच्छी बात नहीं है, बट यस, 1 or 2 इन अ वीक अगर आप इसको लेते हैं तो आपकी बॉडी बिल्कुल फिट एंड फाइन रहेगी। तो यस, इट्स ऑल अबाउट दिस वीडियो फ्रेंड्स। आई होप आपको अच्छा लगा होगा, एंड आई विल मेंशन ईच एंड एवरीथिंग इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, सो यू कैन चेक इट आउट। एंड यस, इफ you like this video, give this video a big thumbs up and share this video with your family friends. I'll see you in my next video. Till then, bye bye, take care, happy cooking and happy eating.